वीडियो होने जा रही है गर्मियों में फ्रिज की परफॉर्मेंस को बेहतर करने के लिए। बेसिक ये इशू आता है कि फ्रीज़र की कूलिंग तो ठीक रहती है, लेकिन जो फ्रिज होती है नीचे फ्रीज़र जो होता है फ्रिज जो होती है इसकी कूलिंग कम हो जाती है। तो उसके लिए हमने एक जुगाड़ लगाई है। जी आप देख सकते हैं ये फ़ैन है जो कि 12 वोल्ट के ऊपर चल रहा है, मज़ेदार, ठीक है। बड़ी ही ज़बरदस्त इसकी हवा जो आ रही है। बेसिक ये जो जहाँ पर बर्फ़ लगी होती है ये इसकी तरफ हवा ऐसे करके सारा फ्रिज के अंदर जो है ये फ़्लो करता रहता है, जिससे जो है कूलिंग बहुत ही ज़बरदस्त आती है। हर चीज़ जो है फर्स्ट क्लास जो है इसके अंदर बहुत है। पानी की देखें फुल टाइम ये ठंडी हुई पड़ी है। और ये फ्रिज जो है हमारी सिर्फ 3 के ऊपर चल रही है और गर्मी आपके सामने है कि ठीक ठाक गर्मी हो चुकी है, लेकिन सिर्फ इस फ़ैन की लगाने की वजह से जो है बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस ये फ्रिज हमारी दे रही है। साथ ये एक अदद डिमर लगाया गया है ताकि इसकी स्पीड को कंट्रोल किया जा सके। 12 वोल्ट DC का डिमर है और साथ जो है इसका यहाँ पे ये अडॉप्टर लगा हुआ है।